आदमी भूल जाता है कि उसने अपने घर की चाबी कहाँ पर रखी है, इसलिए आदमी ने बिल्ली के गले में चुंबक बांध दिया। आदमी जैसे ही घर पर आता है वैसे ही वो अपने बिल्ली को आवाज लगाता है। फिर उसकी बिल्ली चाबी लेकर आ जाती है क्योंकि आदमी ने बिल्ली के गले में लगे चुंबक पर चाबी चिपकाई थी। फिर आदमी गेट खोलकर घर के अंदर आ जाता है, लेकिन उसकी बिल्ली का चुंबक यहाँ पर चिपक जाता है और बिल्ली जब खेत में घूमती है तब उसके चुंबक पर पैसे भी चिपकते हैं। और इतना ही नहीं, बिल्ली इस बाइक के लोहे पर भी चिपक जाती है जो खुद को छुड़ाने की कोशिश करती है। और जब बिल्ली घर में होती है तब उसका चुंबक दूसरे बिल्ली के मंगलसूत्र पर चिपक जाता है। और इतना ही नहीं, बिल्ली का चुंबक इस बिल्ली के कपड़े पर भी चिपक जाता है।